हाय फ्रेंड्स, मैं बेबी केयर को आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं लेके आ गई हूँ और एक नया वीडियो जो बेबी को सर्दी में कौन सी तरह लगन से वो ठीक हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो गए, खांसी हो गए, कफ हो गए, इसको जल्दी से जल्दी कैसे ठीक करना है, इसके लिए हम लोग कैसे घर में कैसे ऑयल बनाएंगे फिर जल्दी से बच्चा ठीक हो जाएंगे, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। अभी चले शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, बहुत सारा शेयर कर लो, साथ में जो बेल आइकन है इसको भी दबा लो। अभी चलो शुरू करते हैं। इसमें क्या चाहिए, आपको क्या करना है, पहले कटोरी लेना है, मोटा सा कटोरी लेना है। मैंने मोटा सा कटोरी रोज़ में इसी में बेबी के लिए ऑयल गर्म करती हूँ, इसलिए थोड़ा सा काला हो गया है। इसमें आपको अजवाइन डालना है, कि अजवाइन खांसी जुकाम को ठीक करता है। अजवाइन तीसरी काफ़ी गर्मी होती है, इसी में सर्दियों में ना अजवाइन का पानी बॉयल कर पीने से सर्दी ख़त्म हो जाता है। लेकिन बेबी को तो अजवाइन खिला नहीं सकते, इसी को हम क्या करेंगे, ऑयल से डाल के उसको मसाज करेंगे। और थोड़ा काला जीरा भी डालेंगे। काला जीरा में बहुत सारा फ़ायदा है, वो भी बहुत गर्मी होता है। और इसी के बाद इसको लहसुन डालेंगे। लहसुन तो बहुत सारी मेडिकेटेड है, क्योंकि आप लोगों को पता है वो लहसुन ना बहुत गर्मी होता है। जब भी आपको जुकाम हो जाता है, डॉक्टर बोलते हैं कच्चा लहसुन खाने के साथ खाए। बच्चा तो नहीं खा सकते, इसलिए हम लोग थोड़ा सा लहसुन भी इसमें डाल लें। और थोड़ा सा लौंग क्या करता है ना, वो भी गर्म होता है और बेबी को बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है, क्योंकि इसमें बहुत सारा मेडिकेटेड है, वो बहुत आयुर्वेदिक है, इसलिए वो भी बहुत अच्छी है बेबी के लिए। और इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल, क्योंकि अभी रेनी सीजन चल रहा है और सर्दियाँ चल रहा है। अभी तो उसमें नारियल तेल लगाने से बेबी को और ज़्यादा ठंडा जुकाम हो जाएगी, इसलिए हम सरसों का तेल डालते हैं। सरसों का तेल खाने में चीज़ में बहुत माना जाता है, हेयर के लिए बहुत माना जाता है, अभी लगाने के लिए बहुत माना जाता है। उस टाइम में तो सरसों को लोग तेल से बालों में से भी लगाई थी। अभी देखो इसमें सारे तेल डाल दिया। अभी इसको आपको गैस में चढ़ाना है। गैस में चढ़ाने से पहले इसको सिम कर लो, गैस को लो फ्लेम में डाल लो। अभी उसको 10 मिनट तक बॉयल करो। देखो अच्छे से बॉयल होके इसके सारे गुण इसमें चला गया, ऑयल में काला काला हो गया है थोड़ा। तो अच्छे से बॉयल करना। अभी थोड़ा ठंडा होने के बाद उसको क्या करना, एक छन्नी के एक्स्ट्रा एक कटोरी ले लेना, इसके ऊपर एक छन्नी रख देना। इससे क्या करना है आपको, वो जो ऑयल को अच्छे से ठंडा होने के बाद अब उसको छान लेना। मैं थोड़ा गरम छान रही हूँ, आप लोग से दिखाना था इसीलिए जल्दी छान लिया। अभी लेकिन आप लोग उसको ठंडा होने के बाद छान लेना। अभी इसको क्या करना है, एक ठंडा हो जाए, ठंडा होने के लिए इसको छोड़ देना। उसके बाद एक डिब्बा में इसको स्टोर करके कंटेनर में रख देना। बेबी को जब भी सर्दियाँ हो जाए, डेली नहीं लगाना है क्योंकि वो गर्मी है। जब भी बेबी को सर्दी लग जाए, अब